औरतें और मजदूर भाइयों के गोडों में से टिक टिक की आवाज आती है, उनके गोडों में दर्द होता है, काम करने से आवाज आ रहा है, वो ये नुस्खा नोट कर लें। 100% उनको इससे आराम आएगा। मेरे सारे मजदूर भाई और वो औरतें जो कपड़े सूखने डालने जाती हैं या ऊपर नीचे फेरे लगाती हैं, वो ये बात नोट करें। जितने भी रेस्टोरेंट्स में काम करने वाले वेटर है, जब आप इस तरह से चढ़ते हैं ना ऊपर, ये देखिए ये गोडा, ये 1, ये 2, ये 3, ये इस तरह आप सीढ़ियां चढ़ते हैं तो ये जो आपके गोडे के अंदर लुब्रिकेशन है वो कम होना शुरू हो जाती है। औरतों को देखा है कि वो 40, 45, 50 की एज में जाके, 35 की एज में जाके उनके घुटने टेढ़े होते हैं, वो ऐसे करके चल रहे होते हैं, या वो ऐसे करके चल रहे होते हैं, या जब वो चलते हैं उनके घोटों में से टिक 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 की आवाज आती है और उनसे काम बिल्कुल नहीं होता और वो जोड़ों की दवाइयां खा रहे हैं। इससे सबसे बेहतर है कि आप अपनी खुराक बेहतर करें। और चाय बकरखानी, चाय, रस, बर्गर, शार्मा, पिज्जा, कोल्ड ड्रिंक्स, मिर्च मसाले वाली चीजें, उससे परहेज करें। ऐसी ताजी चीजें खाएं जो आपको ताकत दे, जैसे मछली का शोरबा, छोटे गोश्त का शोरबा, काले चनों का शोरबा। जो महंगी चीजें अफोर्ड नहीं कर सकते वो काले चनों का शोरबा अफोर्ड कर ले। इसमें आपने सबसे पहले सूंठ है 50 ग्राम, इसको ड्राई जिंजर भी कहते हैं, सूंठ। इसमें हल्दी है 50 ग्राम, गोंद कतीरा 50 ग्राम, लोबान भी डाल सकते हैं 25 ग्राम। ये नुस्खा हमने आपके साथ शेयर किया है, इसका एक छोटा चाय का चम्मच आपने रात को नीम गर्म पानी या नीम गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करना है और इस सफूफ को आपने एयर टाइट जार के अंदर रखना है ताकि इसको हवा ना लगे।